ये कीड़े और चींटियां खेल रहे थे, लेकिन एक चींटी को सामने चिड़िया का घोंसला दिखाई देता है। वो डर कर भागने लगती है। बाकी कीड़े कुछ समझ पाते कि तभी वहाँ वो चिड़िया आ जाती है और ये सब अपनी जान बचाकर भागने लगते हैं। रानी की बेटी एक सूखे फूल के साथ खेल रही थी, जिसे चिड़िया देख लेती है। चिड़िया को अपनी तरफ आते देख राजकुमारी नीचे कूद जाती है। उसका कीड़ा दोस्त उसे बचाने के लिए पकड़ने लगता है, लेकिन ये दोनों मिट्टी की दरार में गिर जाते हैं। वहीं बाकी कीड़े पत्थर के पीछे छिपकर ये सब देख रहे थे। चिड़िया इन दोनों को खाने वाली थी। तभी इनका दोस्त रेशम का कीड़ा चिड़िया को लालच देकर अपनी ओर बुलाता है। इतने में भौरा और बाकी चींटी मिलकर इन दोनों को बाहर निकाल देते हैं, लेकिन ये कीड़ा खुद फंस जाता है। चिड़िया उसे खाने ही वाली होती है कि तभी उसकी आंखों के आगे ये तितली आकर उसे गुमराह करती है। इतने में ये सभी कीड़े कांटों वाली झाड़ी के अंदर चले जाते हैं और एक दूसरे की मदद से इन सब दोस्तों की जान बच जाती है। नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक करें।